Good morning, students. In last video lecture, we have completed up to question number 4 of exercise 7.4. Now we have remaining two questions from this exercise that I am going to solve now. So see question number 5. What is question number 5? What information has been given in question number 5? See. In the figure, PR greater than PQ and PS bisect angle PQR, prove that PSR is greater than PSQ. So a triangle is given. Triangle PQR and PS is the bisector of angle QPR, means this angle 1 and angle 2 will be equal. Now what is given, write it. I am writing PR greater than PQ and PS bisect angle QPR to prove. What we have to prove? We have to prove angle PSR greater than PSQ. Now see, this is angle PSR is greater than angle PSQ. Means I am marking by 3 and 4. We can say that angle 3 is greater than angle 4. Now, in proof, what we will see? See, what we have given? We have PR greater than PQ. Means PR greater than PQ. So we have theorem that the long opposite to the longest side will be the largest angle of the triangle. So what is the opposite of PR? Opposite of PR is angle PQR. So angle PQR is greater than opposite of angle PQ is PRQ. Angle PRQ. Let us consider point number 1. Now PS bisects angle QPR. What? PS bisect angle QPR means that what we will have, angle QPS equals to angle RPS. So consider this is point number 2. Now what we have to prove? That angle PSR is greater than angle PSQ. So let us see. First of all, we will try to find angle PSR and PSQ. So when we will take triangle PQS, in triangle PQS we will able to find angle PQS. We can find easily the sum of all the angles will be 180. So in triangle PQS we have angle PQS plus angle PSQ
प्लस पी एस क्यू प्लस QPS, QPS equals to 180. Yes, you know. So, what we will have here, angle PSQ, when we will take this angle and this angle to that side, it will, its sign will change. So, angle PSQ will be 180 minus bracket angle PQS plus angle QPS. Consider this is point number 3. Now, similarly, in triangle PSR we have. What we have? PSR में हमारे पास क्या आएगा? Angle PSR equals to angle PSR equals to 180 minus. क्या आएगा? 180 minus एंगल PRS प्लस एंगल RPS. अब जो ये हमारा है, हमने एंगल PSR के सामने PSR इक्वल्स टू 180 माइनस एंगल PSR एंगल PSR इक्वल्स टू 180 माइनस एंगल PRS प्लस एंगल RPS लिया है, तो इक्वेशन नंबर 2 से एंगल RPS के स्थान पे हम लोग क्या डाल सकते हैं? एंगल QPS. सो फ्रॉम कंसीडर पॉइंट नंबर 4, फ्रॉम 4 एंगल PSR इक्वल्स टू 180 माइनस एंगल PRS प्लस एंगल QPS. कंसीडर इक्वेशन नंबर 5. नाउ सी इक्वेशन नंबर 5 एंड इक्वेशन नंबर 3 दोनों में क्या है? एंगल, अब हमें यहां पे क्या करना है? कंपैरिजन करना है. कंपैरिजन किसके बीच में करना है? एंगल PSR और एंगल PSQ. इसके बीच में एंगल PSR और एंगल PSQ 180 डिग्री है, 180 डिग्री माइनस. अब देखो दोनों में QPS, तो किसकी वैल्यू ज्यादा होगी? जिसमें हम कम माइनस करेंगे. तो हमारे पास एक इक्वेशन नंबर 1 है. इक्वेशन नंबर 1 में क्या है कि एंगल PQR इज मोर देन एंगल PRQ. एंगल PQR इज मोर देन PRQ. तो हमारे पास क्या है कि इसमें PRS के स्थान पे हम लोग क्या लिख सकते हैं? एंगल PRQ. और QPS के स्थान पे हम लोग क्या लिख सकते हैं? एंगल PQR. तो क्या हो जाएगा? ये वाली वैल्यू ज्यादा है इससे, तो क्या होगा? एंगल PSR विल बी मोर देन एंगल PSQ. क्या होगा? फ्रॉम हम लोग कंपैरिजन क्या करेंगे? फ्रॉम इक्वेशन 3 एंड 5 वी हैव, व्हाट वी विल हैव? एंगल PSQ इज लेस देन एंगल PSR, दैट इज एंगल PSR इज ग्रेटर देन एंगल PSQ. दैट वी हैव टू प्रूव. हमने इस क्वेश्चन में क्या किया? हमने क्वेश्चन में जस्ट
जो हमारा स्टेटमेंट गिवन था कि पी आर ग्रेटर देन पी क्यू, उसके बेसिस पे हमने फाइंड कर लिया कौन सा एंगल बिगर है, कौन सा एंगल स्मॉलर है। उसके बाद पी एस बाइसेक्ट किया तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा। उसके बाद हमें जो एंगल बिगर प्रूफ करना, स्मॉलर प्रूफ करना, वो एंगल हमने फाइंड कर लिया। उसके बाद जो पी एस बाइसेक्ट कर रहा था उसके बेसिस पे हमने वो वैल्यू पुट करके उसके बाद हमने क्या किया, कंपेरिजन किया। कंपेरिजन करने के बाद वी नो, हमें अपने आप मान चले कि कौन सा एंगल बिगर है, कौन सा एंगल छोटा है। नाउ मूविंग टू द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज, सी व्हाट इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस एक्सरसाइज। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सो दैट ऑल द सेगमेंट ड्रॉन फ्रॉम ए गिवन पॉइंट नॉट ऑन इट द परपेंडिकुलर लाइन सेगमेंट इज द शॉर्टेस्ट। क्या बोला है कि ऑल द सेगमेंट्स, कोई भी एक हम एक लाइन ले लेते हैं, मान लो हमारे पास एक ये लाइन है। अब मान लो कोई एक पॉइंट है जो इस लाइन पे नहीं है, इसके ऊपर है, और इससे हम जितना भी लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे जो परपेंडिकुलर वाला होगा वो शॉर्टेस्ट होगा, और बाकी सारे लाइन इससे क्या होंगे, बिगर होंगे। ये हो गया, मान लेते हैं ये ए बी सी डी ई, तो हमें क्या प्रूफ करना है, टू प्रूफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स, टू प्रूफ ए बी इज लेस देन ए सी, ए बी लेस देन ए डी, ए बी लेस देन ए। हमें क्या प्रूफ करना है, इस क्वेश्चन में ए बी इज द शॉर्टेस्ट, मीन जो परपेंडिकुलर है वो क्या होगा, शॉर्टेस्ट लाइन सेगमेंट होगा। बी क्या होगा, 90 डिग्री। प्रूफ, इन प्रूफ व्हाट यू विल सी हियर, वी है हियर, वी है एंगल बी इक्वल्स टू 90 डिग्री। जब एंगल बी 90 डिग्री होगा तो एंगल ए और एंगल सी क्या होगा, देन एंगल ए एंड एंगल सी विल बी एन एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल होगा, यस। अब हम क्या करते हैं, कंपेरिजन करते हैं, एंगल बी विल बी ग्रेटर देन एंगल सी। नाउ क्या होगा, एंगल बी विल बी ग्रेटर देन एंगल सी। अब एंगल बी के ऑपोजिट में कौन सा साइड है, ए सी, so AC will be greater than angle C के opposite में कौन सा है, AB। तो ये हो गया point number one। Similarly in triangle ABD, ABD में क्या होगा, फिर angle D acute angle होगा, means angle B is greater than angle D। क्या आएगा, अगेन वी विल हैव ए बी लार्जर देन ए बी, सिमिलरली सो ऑन। सिमिलरली क्या हो जाएगा, ए ई, सिमिलरली ए ई विल बी ग्रेटर देन ए बी। Consider point number 3, from 1, 2 and 3 we get AC greater than AB, AD greater than AB and AE greater than AB। अब AB कौन सा लाइन सेगमेंट है, AB परपेंडिकुलर है,
So by seeing equation 1, 2, 3, we can say that the perpendicular line segment will be the smallest line segment from any point drawn to a given line. Thank you.